दोस्तों आपका स्वागत है एक और नए ब्लॉग में। दोस्तों आज हम आए हुए हैं दिल्ली में मेहरौली, और मेहरौली के अंदर स्थित है आर्कियोलॉजिकल पार्क। आर्कियोलॉजिकल पार्क के अंदर ही स्थित है ये मकबरा। दोस्तों अगर यहाँ पर आप आना चाहते हैं तो आपको आना पड़ेगा दिल्ली में कुतुब मीनार मेट्रो स्टेशन, और कुतुब मीनार मेट्रो स्टेशन से लगभग 300 मीटर की दूरी पर स्थित है आर्कियोलॉजिकल पार्क, जिसके अंदर ये मकबरा स्थित है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर बलबन का मकबरा और जमाली कमाली का मकबरा, जमाली कमाली मस्जिद, गंदक की बावली, कुली का मकबरा और बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे हिस्टोरिकल मोमेंट्स आपको इस पार्क के अंदर नज़र आ जाएंगे। दोस्तों इस मकबरे के अंदर जो कब्र है उसके बारे में पता नहीं है किसकी है, अज्ञात कब्र है, उसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं है, और ना ही इसके आसपास में कोई हिस्टोरिकल बोर्ड यहाँ पे नोटिस बोर्ड लिखा हुआ है। तो दोस्तों इसके मेहराबदार दरवाजे हैं, बहुत सारे दरवाजे हैं, और ऐसा लगता है इसके ढांचे को देखते हुए कि इसको पहले मस्जिद के रूप में भी इस्तेमाल किया गया होगा। दोस्तों इसके अंदर लाल बलुआ पत्थर, रेड स्टोन और इसके साथ साथ वाइट संगमरमर का भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया है। और इसके साथ दोस्तों एक ख़ास बात यह है कि इसके अंदर जो कब्र है उसमें से आज भी तरह तरह की आवाज़ें आती हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो, तो सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।